माय चैनल। तो आई होप यू ऑल आर डूइंग गुड। तो आज हम जा रहे हैं केवंझर। तो केवंझर में क्या क्या है तो ब्लॉग में बने रहे इसको देखने के लिए। तो मुकुल हम लोग जा रहे हैं केवंझर। तो कहाँ चलना आपको तो मालूम है? इनको भी मालूम नहीं है, मुझे मालूम है सिर्फ। तो इन लोग को मैं ले जा रहा हूँ, तो ब्लॉग में बने रहे। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं एक बस खड़ा हुआ है और वो बस एक हाईवे में खड़ा हुआ है और ये हाईवे जाता है आपका बड़बिल की तरफ। तो उधर से बरबिल से आता है, उधर जाता है केवंझर की तरफ। बड़बिल इधर है क्या? या बरबिल उधर है, बरबिल उधर है। बरबिल से आते हुए इधर जाना है केवंझर की ओर। तो केवंझर की ओर हमें इधर जाना है, देख ही सकते हैं रोड ये। और ये जगह है मृगसिंगा, जहाँ पे हम लोग ब्लॉग करने आए थे पहले। तो चलते हैं केवंझर की ओर। मुसीबत को सामना करते हुए, काफ़ी गाड़ी चलाते हुए NH 520 पार करने के बाद हमने NH 20 पकड़ा। फिर हम आ चुके हैं केवंझर से, मतलब केवंझर में अभी। और आप कैमरा में दिखाइए, ये हाईवे जाता है और दिखा दिए नीलगिरी, दिखा दिए नीलगिरी, जूम करिए। उधर जाएगा तो आपको केवंझर पड़ेगा, केवंझर टाउन पड़ेगा। और इस ऊपर अब हम लोग को चढ़ना है, इस पहाड़ के ऊपर। जैसे कि आप देख रहे हैं काफ़ी सुंदर ये दृश्य दिख रहा होगा आपको, काफ़ी सुंदर यहाँ नज़ारा है। और अभी हम चलेंगे इसकी तरफ। तो चलते हैं संघागरा की ओर। हम आ चुके हैं संघागरा। तो देख ही सकते हैं हमारे पीछे हम पहुंच चुके हैं संघागरा में। चलते हैं अंदर की ओर। तो यहाँ टिकट का प्राइस दिखा दीजिए। से मनी कैंट बाय हैप्पीनेस, अभी भी कम टू संघागरा, संघागरा नहीं, कम टू केवंझर, ओडिशा, कम टू ओडिशा। ओडिशा में संघागरा है। और जैसे आप देख रहे हैं यहाँ का एक पर पर्सन का एंट्री फी आपका 15 रुपया है और बाइक का हम लोग का 10 रुपया लिया। तो जब भी आइए तो यहाँ पर कुछ फ्री कुछ नहीं है, तो नथिंग इज फ्री। जैसे कि मैं आ चुका हूँ और मुकुल पूरा कैमरा में खो चुके हैं। तो मुकुल, अरे भाई आजा, वीडियो बनाना है। भाई इतना सुंदर जगह मैंने सेकंड टाइम देख रहा हूँ, पहली बार तो नहीं बोलेंगे। तो बहुत बड़ा जगह है घूमने के लिए, आपको ना बहुत मस्त मस्त जगह है। सूख जाएगा, पानी सूख जाएगा मुँह पे। चले चले चले। महंगाई बहुत है यहाँ पे। यहाँ पानी का दाम है 20 रुपया। देख ही सकते हैं कोई ब्रांड नहीं है, तो इसको मैं ब्लर कर दूंगा। चलते आगे की ओर। बी द ब्रांड, नॉट मेक द ब्रांड। तो यहाँ आप देख रहे हैं वाटर के लिए बनाया गया है नाव। बोटिंग करेगा, बोटिंग दिखाएंगे आप लोगों को, बहुत ज़्यादा है।
तो यहाँ देख सकते हैं, यहाँ बोटिंग करने आ सकते हैं। तो भाई बोटिंग का प्राइस कितना है? 20 रुपीज़ ईच पर्सन का रेट है भाई। तो यहाँ जब भी आए तो एक पर्सन का दाम 20 रुपये लगेगा बोटिंग का। तो चलते हैं आगे की ओर मुकुल। पहले बोटिंग पे जाते हैं हम तो बोलेंगे। बोटिंग नहीं करेंगे अभी, देख सकते हैं धूप है, काफ़ी धूप है, उसे मेहनत करना होता है, इसलिए मैं ये नहीं करूँगा काम। चलते आगे की ओर, जहाँ दो चीज़ मज़ेदार चीज़ है। एक द नोट्स कि पानी के समय मत जाइए, क्योंकि ये बोलता था कि मैं जहाँ देखूँ पानी में नहीं नहाऊँ, लेकिन क्या हो रहा है आज नहाऊंगा लेकिन 1K का बाद। So let's go to the main waterfall. If you are think that this place is very small, then you are wrong, my friends. So let's go and explore more. What is this over here? चलो, इसे हम हिंदी में बोलना चाहते हैं। जगह बहुत बड़ा है। आज तो हिंदी में बोल रहा है। चलो, तो ये जगह को छोटा मत समझिए। मेरा दोस्त मुकुल है, ये सोच रहा है कि ये जगह छोटा है, और ये जगह को मैं इसे दिखाना चाहता हूँ कितना बड़ा है, वो जगह कितना अट्रैक्टिव है यहाँ का। चलते आगे की ओर। जैसा कि आप देख सकते हैं, आप इधर घूमते घूमते बोटिंग करने के बाद, तो बोटिंग करने में अगर बोटिंग खत्म होने के बाद आपको ये रास्ता में जाना है जहाँ की हम लोग आए हैं वो दूर से। तो चलते हैं आगे की ओर मुकुल। तुमको चलते हैं भाई, चलते हैं, लेट्स गो। अरे वो स्टैचू है। अच्छा स्टैचू है, स्टैचू मतलब होता है। टेल इन द कमेंट सेक्शन, इसको नहीं पता है। आराम करने दीजिए और आगे का सफर हम शुरू करेंगे। देखते रहिए सावन इंडिया, नहीं देखते रहे ब्लॉगिंग वर्ल्ड बाय सावन, और लेट हिम टेक द रेस्ट हियर एंड पुट इट वर्क। चलो I'm always ready. He is always ready. He is ever ready. By the way, this place is very beautiful, and you can come with your family, and you can take your kids also. And this is a veg park, so you can must bring your family also over here. और मुझे कुछ वहाँ दिखा देखिए डायनासोर। इस समय भी आंसू दिख रहा है। Come on, run, run, run. इस शेयर में भी डायनासोर जीवित है, तो आपको दिखाते हैं, आइए जल्दी। देख ही सकते हैं ये कैमरा में काफ़ी खो गए हैं, और हमारे कैमरामैन भी फोटोशूट में आ गए, लेकिन उन्हें मैं अभी नहीं दिखाऊंगा कैमरामैन को। देख ही सकते हैं मुकुल, यही है कैमरामैन, लेकिन एक तो कैमरामैन मज़ा आ रहा है यहाँ आके। नहीं कैमरामैन, सॉरी मुकुल भाई मज़ा आ रहा है यहाँ आके। मज़ा आ रहा कि नहीं? चलिए अभी कैमरा अपने कितना है, अब ब्लॉगिंग पे ध्यान देते हैं। तो हम लोग पहले इधर शुरू करेंगे, पहले डायनासोर भाई को दिखा देते हैं। और जैसे आप देख रहे हैं डायनासोर है, काफ़ी बड़ा है। तो लेट्स गो टू आवर नेक्स्ट प्लेस। तो हमें कुछ हमारे न्यू सब्सक्राइबर्स मिल गए हैं, और जिन्हें हमने ज़बरदस्ती करके सब्सक्राइब करवाया है, झूठ नहीं बोलेंगे। तो भाई लोगों, आप लोगों का नाम क्या हुआ? मेरा नाम है राजू। आपका नाम? आप लोग कहाँ रहते हैं? इन लोग केवंझर में रहते हैं, और इन लोग हमेशा यहाँ आते रहते हैं। तो प्लेस कैसा है? अच्छा है, देख ही सकते, काफ़ी अच्छा प्लेस है। तो यहाँ आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए? आना चाहिए। तो यहाँ आना चाहिए। तो चलिए दिखाइए विशाल। तो ठीक है दोस्त लोगों, तुम लोग अपना एंजॉय करो, ठीक है ना भाई। और 3 आदमी को बोलो सब्सक्राइब करने के लिए, ठीक ना? ये वीडियो आया ना, देखना यूट्यूब पे। चलिए चलते हैं हमारे चलिए चलते हैं आगे। मुकुल अब एक्साइटेड हो गए हैं, इससे पहले कैमरा लेके कुछ कर रहे थे, मालूम नहीं, लेकिन कुछ कर रहे थे। तो उनका जो डोज था वो डोज पूरा नहीं हो पाया है, तो अब लग रहा है वो एक्साइटेड हो चुके हैं। चलते आगे की ओर। तो फिर हम लोग देख ही सकते हैं, फिर हम लोग हाथी से मुलाकात हो चुकी है। चलते हैं हाथी की ओर। क्या खाती है?
हाथी आपको देखना है तो आप लोग जाइए क्रिकेट ब्लॉग में, वहाँ आपको हाथी चौक के बारे में बताया गया। इससे बड़ा हाथी वहाँ था, विलेज में था, विलेज डायमंड था वहाँ का हाथी, यहाँ का ग्राउंड डायमंड। झूला ना झूले क्योंकि बच्चे से झूला झूले 12 साल से ऊपर वाले। तो मुकुल झूलेगा, मुकुल झूलेगा। साइड हिल दें। क्या हिला के? लगता है हम लोग गलत जगह आ चुके हैं। ये लिखा है डू नॉट बाथ हियर, नहीं तो यहाँ फाइन लगेगा 100 रुपया। तो आप यहाँ नहाना है तो आपको 100 रुपये भर के आइए। तो मैं यहाँ नहीं नहाऊंगा क्योंकि यहाँ बात करना मना है। बात नहीं नहाना माना, बात तो कर सकते हैं, तो नहाना मना है। बात तो कर सकते हैं। बाथिंग इज स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड ओवर हियर, तो यहाँ नहाए नहीं। तो चलते हैं आगे की ओर। आपको दिखा रहे हैं काफ़ी खतरों का खेलते हुए, और यहीं से वो झरना गिरता है और ये ऊपर का समझ पार्ट है और यहीं से वो नीचे गिरेगा। हल्का से दिखा दीजिए, नहीं तो हम लोग का जो कैमरा गिर जाएगा। साइड में दे देते हैं। देखिए किस तरह यहाँ से वो पानी जाता है और नीचे की ओर गिरता है, और हमें अभी जाना है नीचे की ओर। तो हम लोग शुरू करते हैं वहीं से, और सावन देख रहे हैं किस तरह लुत्फ उठा रहे हैं। और नाचना नहीं है ब्रो, नाचना नहीं है यहाँ, ओनली खड़ा रहना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब काफ़ी अच्छा जगह है, यहाँ पर आप सभी लोग आ सकते हैं। तो अब हम यहाँ से आगे बढ़ रहे हैं, अभी हमें निकलते हैं क्योंकि यहाँ का तो चलिए चलते हैं अब आगे की ओर। यहाँ तो हमने देख लिया क्या है क्या नहीं है, और यहाँ का पानी आपको जो नीचे गिर रहा है ना, आपको वही पानी और झरना दिखेगा। चलिए, सावन काफ़ी खुश लग रहे हैं। खुश लग रहे हैं, खुश हमेशा रहते हैं। अच्छा, क्या बोलेंगे, अभी का घुमा घूमी का समय निकल गया, फिर भी घूम ले रहे हैं। नहीं घूमने से दिक्कत है, नहीं तो बोलेगा घर में रहता है, घर से निकलना पड़ेगा, और घर से नहीं निकले हैं तो आप शायरी हो जाएगा। नहीं रहे। उड़ीसा में आए, उड़ीसा में शायरी नहीं चलता है, यहाँ चलता है। अरे वो अपना मानकर खुशी, तो इसका मतलब होता है आप सब खुश है ना, वही चलता है यहाँ। आगे बढ़ते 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 हमें काफ़ी अच्छा दिख रहा है, सब हो रहा है। ये गोल चक्कर है, देख रहे हैं, यहाँ आप चलान कर सकते हैं। बी सेफ। अब हमें जाना है